हेलो दोस्तों, तो आप सभी कैसे हैं। आई होप, मैं आशा करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज मैं लेके आ गया हूँ दोस्तों आपके लिए ओकासेट कोल्ड टैबलेट, जो कि 25x10 टैबलेट में ये पैकिंग में और सिप्ला ब्रांड की ये टैबलेट है, सिप्ला कंपनी की। जैसे ओकासेट कोल्ड का काम जो है दोस्तों, ये एंटी कोल्ड टैबलेट है। जैसे खांसी जुकाम बुखार या नॉर्मल जो होता है इन्फेक्शन, उसमें ये दवा जुकाम वगैरह में काम ली जाती है दोस्तों। इस टैबलेट का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। ये दवा आपको आसानी से किसी भी फार्मा या किसी भी मेडिकल स्टोर या किसी भी मेडिकल या क्लिनिक पे आपको ये आसानी से मिल जाती है दोस्तों। इस टैबलेट का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, बहुत ही शानदार रिजल्ट है। ये एक टैबलेट लगभग आपको 5 रुपये में मिल जाती है। अगर पूरे पत्ते की या रैपर की बात करूँ, 10 टैबलेट की, आपको 45 से 50 रुपये में आपको ये किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी दोस्तों। इस टैबलेट का जो रिज़ल्ट है वो दोस्तों बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है। खांसी जुकाम में बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है दोस्तों। जैसे निमोनिया वगैरह या कोई और प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे नाक से पानी आना या छींक आना, या फिर कोई डस्ट एलर्जी, या फिर मतलब कोई भी लगा लो, जैसे एलर्जी, अगर नोजल एलर्जी है तो ये दवा आपको आसानी से काम करती है दोस्तों। और बहुत अच्छा रिज़ल्ट इसका है और बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों ये टैबलेट। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो, ताकि अगला वीडियो आपको मिल सके। ठीक है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।